ਦੀ ਦਾਤ ਬਖਸ਼ੋ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਹਾਰਾਜ ਪੰਜ ਮੁਕਤਿਆਂ ਦੀ ਪਦਵੀ ਦਿੱਤੀ ਸੀ, ਦੇਵਾ ਸਿੰਘ, ਰਾਮ ਸਿੰਘ, ਟਹਿਲ ਸਿੰਘ, ਈਸ਼ਰ ਸਿੰਘ, ਫਤਿਹ ਸਿੰਘ। ਇਹ ਪੰਜ ਸਿੰਘ ਨੇ ਸਤਸੰਗ ਜੀ ਨਾਲ ਭਾਈ ਉਦੇ ਸਿੰਘ ਹੈ, ਹਰ ਆਲਮ ਸਿੰਘ ਵੀਰ, ਭਾਈ ਆਲਮ ਸਿੰਘ ਨਾਲ ਹੈ, ਸੰਤਾ ਦਲ ਤੁਰਕਾਂ ਕੋ, ਜਿੱਥੇ ਨਦੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੁਰਕਾਂ ਦਾ ਦਲ ਸੀ, ਹਰੇ ਸਾਲ ਸਮਧੀਰ। ਜਿਵੇਂ ਸਤਸੰਗ ਜੀ ਨਦੀ ਦੀ ਨਿਆਈ ਤਾਂ ਨਦੀ ਦੇ ਪ੍ਰਵਾਹ ਵਾਂਗੂ ਤਾਂ ਤੁਰਕ ਆਏ ਨੇ ਚੜ ਕੇ, ਜਿਵੇਂ ਪ੍ਰਵਾਹ ਰੋੜ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਰੋੜਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਸਿੰਘਾਂ ਨੂੰ, ਪਰ ਸਿੰਘ ਪੰਜੇ ਮੁਕਤੇ ਭਾਈ ਆਲਮ ਸਿੰਘ ਐ ਖੜ ਗਏ, ਜਿਵੇਂ ਸਤਸੰਗ ਜੀ ਪਹਾੜ ਹੁੰਦਾ, ਪਹਾੜ ਨੂੰ ਤਾਂ ਹੀ ਨਾ ਨਦੀ ਦਾ ਪ੍ਰਵਾਹ ਕੁਛ ਧੱਕ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਨਾਰੇ ਕੇ ਪਾਰ ਹੀ, ਉਸ ਨਾਲੇ ਦੇ ਚੋਏ ਦੇ ਪਾਰ ਦਲ ਸਮਧਾਏ, ਤੁਰਕਾਂ ਦਾ ਸਾਰਾ ਦਲ ਰੋਕ ਲਿਆ, ਆਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨੇੜੇ ਨੀ ਢੁਕਣ ਦਿੱਤੇ, ਹਜ਼ਾਰੋਂ ਪ੍ਰਾਣ ਬਿਨ, ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਚ ਪ੍ਰਾਣਾ ਤੋਂ ਖਾਲੀ ਹੋ ਕੇ ਡਿੱਗ ਪਏ, ਤਰਾਸ ਕੋ ਪਾਏ, ਬੜਾ ਭਾਰੀ ਭੈ ਧਾਰਿਆ ਤੁਰਕਾਂ ਨੇ। ਚਲੇ ਜੋ ਤੋ ਫੰਗੈ, ਜਦੋਂ ਗੋਲੀਆਂ ਚੱਲਦੀਆਂ, ਭਟਿੰਗ ਅੰਗ ਭੰਗੈ, ਅੰਗ ਭੰਗ ਕਰੀ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਤੁਰਕਾਂ ਦੇ, ਹਯੰਗ ਤੇ ਉਹ ਥੱਲੈ, ਘੋੜਿਆਂ ਤੋਂ ਲੱਦ ਲੱਦ ਕੇ ਸਿੱਟਦੇ ਨੇ, ਨਹੀਂ ਅੰਗ ਹੱਲੈ, ਅੰਗ ਨੀ ਹਿੱਲਦਾ, ਬੇਹੋਸ਼ੀ ਚ ਡਿੱਗ ਪੈਂਦੇ ਨੇ, ਘਰੇ ਘਰੇ ਖਰੇ ਘਾਵ ਚੱਲੈ, ਕਈ ਤਾਂ ਤੁਰਕ ਖੜੇ ਹੀ ਸਤਸੰਗ ਜੀ ਜ਼ਖਮ ਝੱਲੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਇਸ਼ਾਰੀ ਨਾ ਚੱਲੈ, ਪਿੱਛੇ ਨੀ ਧਰਮ ਹੈ ਸੂਰਮਿਆਂ ਦਾ, ਪਿੱਛੇ ਇੱਕ ਕਦਮ ਨੀ ਹੁੰਦੇ, ਬੱਕੈ ਮਾਰ ਮਾਰਾ, ਮਾਰ ਲੋ ਮਾਰ ਲੋ ਬਕਦੇ ਨੇ, ਬੜਾ ਕਿਰਾਂ ਤਾਂ ਹੱਲਾ ਪਾਇਆ, ਸਿੰਘ ਚੱਲੈ, ਇੱਧਰ ਤੁਰਕਾਂ ਦਾ ਹੱਲਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ, ਸਿੰਘ ਵੀ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ, ਨਹੀਂ ਪੈਰ ਹੱਲਾ, ਸਿੰਘਾਂ ਨੇ ਵੀ ਇੱਕ ਕਦਮ ਪਿੱਛੇ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਫੰਗੰ ਚਲਾਵਾ, ਗੋਲੀਆਂ ਚਲਾ ਰਹੇ ਹੈ, ਤੁਰੰਗੰ ਫੰਧਾਵਾ, ਘੋੜਿਆਂ ਨੂੰ ਟਪਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਸੀ ਕੋ ਤੁਕਾਵਾ, ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਸੱਤ ਨੀ ਤੁਕਾ ਕੇ ਸ਼ਿਸ਼ਤ, ਸੀ ਕੋ ਗਿਰਾਵਾ, ਇਹਦੇ ਵੱਲ ਸ਼ਿਸ਼ਤ ਬੰਨ ਦਿੰਦੇ, ਸਿੱਟ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਘੋੜੇ ਤੋਂ, ਦਸੰਗ ਬੀਸ ਗੇਰੇ, ਦਸੰਗ ਬੀਸ ਗੇਰੇ, ਦਸ ਦਸ ਵੀਹ ਵੀਹ ਇੱਕ ਸਿੰਘ ਸਿੜ ਦਿੰਦਾ ਜ਼ਖਮੀ ਕਰਕੇ ਤੁਰਕ, ਹਰੇ ਔਰ ਹੇਰੇ, ਹੋਰ ਅੱਗੇ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਚੜੇ, ਮਰੇ ਹੇਰ ਬੀਰੰ, ਬਹੁਤੇ ਸਾਰੇ ਸੂਰਮੇ ਮਰੇ ਦੇਖ ਕੇ, ਕਿਤੇ ਹੋਦ ਬੀਰੰ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਕਈ ਤਾਂ ਕੈਰ ਹੋ ਕੇ ਪਿੱਛੇ ਨੂੰ ਨੱਠਣ ਲੱਗ ਗਏ, ਕਨੇ ਗੇਰ ਘੋੜੇ, ਘੋੜੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਡਿੱਗੇ ਪਏ ਨੇ, ਕਿਤੇ ਪੇਟ ਫੋਰੇ, ਕਈਆਂ ਘੋੜਿਆਂ ਦੇ ਪੇਟ ਪਾਟ ਗਏ ਗੋਲੀਆਂ ਨਾਲ, ਕਿਤੇ ਅੰਗ ਤੋਰੇ, ਕਈਆਂ ਦੇ ਅੰਗ ਲੱਤਾਂ ਟੁੱਟ ਗਈਆਂ ਘੋੜਿਆਂ ਦੀਆਂ, ਕਿਤੇ ਸ਼ੂਸ਼ ਦੌਰੇ, ਕਈ ਸੂਰਮੇ ਮਾਰੇ ਗਏ, ਜਿਹੜੇ ਘੋੜੇ ਨੇ ਖਾਲੀ ਕਾਠੀਆਂ ਲਈ ਫਿਰਦੇ ਨੇ ਨੱਠੇ, ਭਏ ਸ਼ਤਰੂ ਬੋਰੇ, ਬੋਰੇ ਕਮਲੇ ਹੋ ਗਏ, ਦੁਸ਼ਮਣ ਘਬਰਾ ਗਏ ਵੀ ਕੀ ਬਣਿਆ ਸਾਡੇ ਨਾਲ, ਡੌਰ ਬੋਰੇ ਤੌਰ ਭੌਰ ਹੋ ਗਏ, ਜਿੰਨੇ ਦਸ ਹਜ਼ਾਰ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਚ ਦਿੱਲੀਓਂ ਚੜ ਕੇ ਆਇਆ ਸੀ ਹੰਕਾਰ ਨਾਲ, ਸੋਚਦੇ ਨੇ ਕਿੱਧਰ ਨੂੰ ਨੱਠੀਏ, ਪੈਂਡ ਖਾਨਾ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਪੈਂਡੇ ਖਾਂ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਅਹੰਕਾਰੀ ਮਹਾਨਾ, ਬੜਾ ਭਾਰੀ ਹੰਕਾਰੀ ਸੀ ਖਾਲਸਾ ਜੀ, ਇਹ ਦੀਨਾ ਬੇਗ ਤੇ ਪੈਂਡੇ ਖਾਂ ਆਏ ਨੇ ਪੰਜ ਪੰਜ ਹਜ਼ਾਰ ਫੌਜ ਲੈ ਕੇ, ਇਹ ਪਠਾਨ ਪੈਂਡੇ ਖਾਂ ਬੜਾ ਹੰਕਾਰੀ ਸੀ, ਪਰਹਾਰ ਐ ਸੋਬਾਨਾ, ਇਹ ਤੀਰ ਚਲਾ ਰਿਹਾ ਨਕੋ ਉਸਮਾਨਾ, ਇਹਦੇ ਬਰਾਬਰ ਕੋਈ ਨੀ ਸੀ ਤੀਰ ਅੰਦਾਜ਼, ਏਡਾ ਵੱਡਾ ਸਖਤ ਨੀ ਕਾਬਲ ਸੀ, ਤਵੇ ਦੇਖ ਯੁੱਧਾ, ਇਹਨੇ ਯੁੱਧ ਦੇਖ ਕੇ ਸਿੰਘਾਂ ਤੇ ਆਪਦੇ ਸੂਰਮਿਆਂ ਦਾ, ਹਿਰਦੇ ਕੀਨ ਕ੍ਰੋਧਾ, ਹਿਰਦੇ ਚ ਪੈਂਡੇ ਖਾਂ ਨੇ ਬੜਾ ਗੁੱਸਾ ਧਾਰਿਆ, ਤਵੇ ਅਗਰ ਆਇਓ, ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਗਿਆ ਸਾਰੇ ਆਪਣੇ ਸੂਰਮਿਆਂ ਦੇ, ਉੱਚੇ ਸੁਣਾਇਓ, ਉੱਚੀ ਸਿੰਘਾਂ ਨੂੰ ਬੰਗਾਰ ਕੇ ਆਵਾਜ਼ ਦਿੱਤੀ ਪੈਂਡੇ ਖਾਨ ਨੇ, ਸਿੰਘੋ ਸੁਣ ਲੋ ਮੇਰੀ ਆਵਾਜ਼, ਪੈਂਡੇ ਖਾਨ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਸਤਸੰਗ ਜੀ ਪੰਜ ਹਜ਼ਾਰ ਦਾ ਮਾਲਕ ਜਰਨੈਲ, ਕਹਿੰਦਾ ਇੱਥੇ ਦੀਨ ਮਜ਼ਬ ਦਾ ਜੰਗ ਹੈ, ਧਰਮ ਦਾ ਯੁੱਧ ਹੈ, ਬੇਈਮਾਨੀ ਦਾ ਯੁੱਧ ਨਹੀਂ, ਹਮ ਜੋ ਜੋਨ ਕੋ ਆਏ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਲੜਨ ਵਾਸਤੇ ਆਏ ਹਾਂ ਦਿੱਲੀ ਤੋਂ, ਗੁਰੂ ਤੁਮਾਰੇ ਬੜ ਬਲੇ, ਇਹ ਸਿੰਘੋ ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਗੁਰੂ ਬੜੇ ਬਲੀ ਹਨ, ਬਹੁਤ ਸੁਣਾਏ, ਮੈਂ ਬਹੁਤਿਆਂ ਤੋਂ ਸੁਣਿਆ ਕਿ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਹਠੀਲਾ ਸੂਰਮਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਲਹੋ ਤਾਂ ਹੈ ਸੰਗਾ, ਲਹੋ ਤਾਂ ਹੈ ਸੰਗਾ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਲੜੂੰ, ਲੜੋ ਤਾਂ ਹੈ ਸੰਗਾ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਲੜਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕੱਲਾ, ਦੇਖੋ ਮੋਹੇ ਜੰਗਾ, ਮੇਰਾ ਜੰਗ ਦੇਖੋ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨਾਲ ਲਿਆਓ, ਕਿੱਥੇ ਆ ਤੁਹਾਡਾ ਗੁਰੂ, ਆਵੇ ਆਵੇ ਆਵੇ, ਆਪ ਆਉਣ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਜੀ, ਹੱਥ ਨੂੰ ਦਿਖਾਵੇ, ਦੋ ਹੱਥ ਆਪਣੇ ਦਿਖਾਉਣ ਤੇ ਮੇਰੇ ਦੇਖਣ, ਲਿਖੇ ਮੋਰ ਹੱਥ, ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਵੀ ਦੇਖ ਲੈਣ, ਲੜੈ ਬਾਨ ਸਾਥਾ, ਧਨਖ ਵਿਦਿਆ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਵੀ ਧਨਖ ਵਿਦਿਆ ਚ ਨਿਪੁੰਨਾ, ਉਹ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਧਨਖ ਤਾਰੀ ਬਹੁਤ ਬਲੀ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਦੋਨੋਂ ਲੜਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਹੈ ਚਾਹ ਮੋਰੀ, ਇਹ ਮੇਰੀ ਇੱਛਾ ਪੂਰੀ ਕਰਨ ਖਾਲਸਾ ਜੀ, ਆਖੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ।
दुनिया के गुरु बड़े बड़े होए, हाथ जोड़ के बेनतियां करने वाले की इच्छा तो सारे गुरु पूरी करने जानते ने। जेड़े आके इत ढह पैण, जेड़े तलवार चक के आन, आ भी गुरु मेरे मुकाबले से मैं इच्छा धार के आ, मेरे नाल जंग कर, कोई यह जा गुरु उठा तक तो जेड़ा कहे आ जा मैं तेरी इच्छा पूरी करूं, मैं तेरे नाल जंग लड़दा। यह सिफतां गुरु गोबिंद सिंह साहब जी विच, गुरु हरगोबिंद साहब पातशाह विच खालसा जी गुरु घर विच हन। कहिंदा मैं इच्छा धार के आया, ओ सिंघो मैं थोड़े गुरु नाल जंग लड़ना कले ने, लड़ौना है औरे, मैं होर नहीं पसंद करदा लड़ना किसे नाल, देखो तीर विद्या, मैं देखांगा उन्हां दी तनख विद्या किन्नी कमाई होई है, करें वीर विद्या, मेरे तीर सारे सूरमियां नूं थोड़े थोनूं पैन दिन देणगे, दवै बात गाए, जदों उसने हंकार ना बचन कहे ते बीच आए, सतगुरु अंतर जामी सी खालसा जी, सिंघां नूं आवाज मारन दी लोड़ नहीं पई महाराज जी नूं, सतगुरु जदे ही आ गए घोड़े ते, अलंकार चारू आप जी दे सुंदर हमेलना पाईयां, घोड़े दे छनकाट पै रहे है, पैरूप बहारू बड़ा सुंदर स्वरूप दिस रहा, कलगी तर पातशाह दा नीला कुदायो, नीला घोड़ा कुदा करके सभा मैं सुहायो, आके सतसंग जी जंग विच सोभ नीक होए, गुरु बाक पाखा, गुरु साहब ने बचन कहा सुनो खान माखा, आ भाई खब्बी खां पठान पैंदे खां, तू गुस्सा धार के आया महाशत्रु मेरा, तू साडा बड़ा भारी दुश्मन है, विजय जंग हेरा, आजा जंग देख ला, तू जित प्राप्त कर ला, देख ता जित कीदी हुंदी है, देखो हाथ तेरे मारे, कहने लिया तेरा हाथ देख लिए, किन्ना तू तनख विद्या च कामल है, भगवान मेरे साडे तीर भी सहार ला, करो बार आई, आजा तेन खुल दिने, पहला बार तू कर साडे ते, तन गुरु गोबिंद सिंह साहब जी आप नहीं बार कर रहे, कहिंदे तू आया इच्छा धार के लड़न साडे नाल, इस घर विचों लड़ाई मंगदा तू, समय मेरे मेरे, मेरे मुकाबले ते आओ, कोई असी कहने तू साडे ते बार कर, बेसूरें पिशाई मगरों तू झूरेगा, कि जे मैं पहला बार कर दिंदा दसवें पातशाह नूं शहीद कर दिंदा, पहला तू आप दी इच्छा पूरी कर ला, तसली कर ला, नहीं पैंड खाना, जदों पैंड खान ने मारे दे बचन सुने दलेरी महाना, बड़ा के दसवें पाशा बड़े दलेर हन, हृदय बीच जाना, हृदय च जान लिया, नहीं त्रास माना, कहिंदे मेरा तां भूरा डर नहीं मैंने, आ पैंड खां सोचदा गुरु गोबिंद सिंह साहिब जी ने, अरे मोह अगारी, अरे मोह अगारी, मन विच अंदाजा लाउंदा मेरे मूहरे अड़नगे गुरु गोबिंद सिंह जी, सहि तीर भारी, मेरे तीर सहारन गए, ये जय है पलाई, देखिए नठन गए कि मेरे तीर सहारन गए, वैबान खाई, जदों मेरा तीर इन्हां दे लगेगा, हो ऊच बाकं, उस वेले मन विच विचार के जय बार प्रातं, जहो ऊच बाकं, फिर उच्चे बचन कहे इसने जय बार प्रातं, पैदे खां कहंदा तुसी पहला बचन पीर मार लो, हिंदू के पीठ पीरं, तुसी हिंदुआं दे पीर हो, मैं थोनू पहला समा दिना, मेरे तुसी तीर मारो, दसवें पातशाह नूं कहंदा अहो वीर धीरं, बड़े भारी धीरज वाले सूरमे हो, लगे बार मोरा, ये मेरा बार लग गया थोड़े, हयो देह गेरा, हयं थोड़े घोड़े नूं सिट देवेगा, बचेंगे ना प्राणा, घोड़े समेत थोड़े प्राण नहीं बचनगे, दसवें पातशाह नूं कहंदा, कहंदा तुसी कर लो मेरे ते बार, दो एक बना, एक तीर ना थोनू बिन देंगा, दसवें पातशाह नूं कहंदा, मम खदंग बट जालमी, कहंदा मेरा जिहड़ा तीर है ना तनख विचों निकलना बड़ा जहल है, बड़ा जालम है, पेंडे खां कहंदा गर्दम गर्द शिताब, हे गुरु गोबिंद सिंह साहिब जी, आ जिन्नी धूड़ है ना जंग भूमका दी, जेड़ी सूरमियां दे खून ना गुज गई चिकड़ होया पिया, एदे च थोनू तसो दूंगा, एक तीर मार के थोनू मार देना, बिच तसो दू, बिना जतन जिम मर्द वे, बिना जतन तो जिमे कोमल फुल गुलाब दा ना सिड़ दी ते बिच धुस जांदा है, मल जांदा है चिकड़ च, ऐ थोनू मार दू, कहना मैं इनसे फूल गुलाब, गुलाब दे फुल वांगू निचोड़ के सिड़ दू थोनू, सुन गुरु तो वह उत्तर बखान, जदों इन्हें हंकार ना कहा, मारे ने कहा ना तू तीर मार ला, ये कहना नहीं तुसी मारो, जे मैं मारता पहले तीर ना तुसी मारे जाना, थोनू चिकड़ विच गुन दूंगा, कहना खून दे विच,
सतगुरु जी ने फिर उस वेले कहा अबल सो बिंगारे आप कान मारे कहते पेंडे खा जेड़ा पहला आके बंगारे ना ये सूरमिया का धर्म है वह पहला चुनाव बार करता हूं असी तेन बंगारिया नहीं तू सानू आके बंगारिया है जेड़ा पहला बंगारे ना भी आप मेरे ना लड़ ओनू खुल दे भी तू आपका हूं बंगारिया आके हम कर ला फैर अबल सो बार कर दम बनंत अबल सो बार कर दम बनंत ओदा तेरा फैर करना जेड़ा तेरा बार करना तेरा फर्ज बनता है धर्म दे युद्ध दी ए रौ रीति है महाराज कहंदे जानी जांदी पेंडे खां तू सानू बंगा रिया तेरा धर्म है तू साडे ते बार कर सुनकर पठान चमको बुलंद सुन करके बड़ा सतसंग जी एकदम तेज हो गया पेंडे खां दल दो दिखत होए कोक निकंद दोनों दल एक पासे सिंह खड़े ने एक पासे सतसंगी मुसलमान ते पहाड़ी सूर में खड़े ने दोनों दल देख रहे ने भी कौन इन्हां चो कट हुंदा दसवें पातशाह जी हुंदे है जा पेंडे खां मारिया जांदा है सब सिंह लखा है हाथ प्राण खान सारे सिंह जानदे ने भरोसा है के इन्हें पठान ने मारे जाना है गुर संग जुट्यो न दो देहे जान जदों गुरु साहब ना जंग विच मुकाबले ते आ गया मारे ने इन्हू जान ही नहीं देना मार देना है सब तुरक पन है ये बल महान सारे तुरक अपना आपस विच ही गल्लां करदे ने कहिंदे साडे पेंडे खां विच बड़ा बल है पाठ लख है सो विद्यावान खान ये खान जेड़ा पेंडे खां बड़ा विद्वान है और निपुण है तनक विद्या विच जानदा हर ढंग शब्द जय तीर गुरु बचै नाही सारे मुसलमान कहंदे ने सूर में जे साडे पेंडे खां ने तीर एक छड़ दिता ना गुरु बचन गए नहीं अबदे होए हम जंग माही जंग में साड़ी जित हो जावेगी बख्तर दा ऊठ दा ऊन के अंग संग दोना दे संजोआ पहनी दसवें पातशाह ने भी संजो पहनी हुई खालसा ही संजो संगलियां वाली सारे शरीर दे जिवे अजकल लायक हो जागटा बुलट प्रूफ हो चनिया चुनिया अजकल ता अगे सतसंग लोहे दियां जंजीरियां वालियां संजोआ हुंदियां सी झंडियां वांगू पा लई दियां सी दसवें पातशाह भी संजो पाई हुई है ये पेंडे खां दे भी संजो पाई है थले तक दोनों प्रहार जाना खतंग तीर विद्या दे सतसंग जी दोनों निपन्न हैं तीर चलाने महाराज नूं भी बड़े तेजी नाल आउंदे ने उहनूं भी पेंडे खां नूं भी आउंदे ने बाशद बिसाल दोनों सुजंग दोनों ही जंग चाहुंदे ने दसवें पातशाह भी धर्म दा युद्ध चाहुंदे ने ओह भी चाहुंदा है वै वीर बहादुर शत्रु भंग बैरियां नूं नाश करन वाले दोनों वीर बहादुर हन बली चुफेरे फेर खान उस वेले सतसंग जी इसने जदों महाराज ने खुल कर दिती कि तेरा धर्म बनदा तू पहला बंगारिया तू फैर कर दे साडे ते बार उस वेले सतसंग जी ने घोड़ा प्रेरिया पेंडे खां ने महाराज दे चार छफेरे घुमाउंदा मैं तीर मारा गुरदिश तकाए बगराए बाण चिल्ले विच सतसंग जी सिन के तीर गुरु साहब वल नूं तकिया कुदंड कर लछ बहाल महाराज दा मत्थे दा निशाना सतसंग जी सिस्त लै के ना निशाना खिच लिया जिस वेले धनख समुख त्याग दीन सकराल बड़ा भयानक तीर सतसंग जी पेंडे खां ने महाराज दे मत्थे च मारिया बड़ बेग संग छूक्यो छुटंत खालसा जी बड़ी तेजी दे नाल छूकदा होया जिस वेले तीर गया दसवें पातशाह वल जन सर्ब कुली तशकल संत सप ता सारे ने नौ कुला सप्पा दियां मनियां ने सारे ने तेज तछक कुली दा सप सतसंग जी तछक नाग दी वंश विचों तेज मन्ने ने मानो तछक नाग उड के जा रहा है महाराज दे मत्थे वल नूं ऐ तीर गया गुरु तेज हाथ बैकाए दीन सतगुरु जी दे सतसंग जी चेहरे दा प्रकाश ही ऐसा आश्चर्य सी ਉਹਦਾ ਹੱਥ ਹਿੱਲ ਗਿਆ ਸਤਸੰਗ ਚਲਾਉਣ ਵੇਲੇ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਨਹੀਂ ਲੈ ਸਕਿਆ ਸੂਰਜ ਵੱਲ ਨੂੰ ਜਿਵੇਂ ਕੋਈ ਝਾਕ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਸਰੂਪ ਵੱਲ ਨੂੰ ਉਹ ਪੂਰਾ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਸਕਿਆ ਬੜੋ ਤੋਂ ਸਭ ਵਿਦਿਅਕ ਸਰਬਚੀਨ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਜਾਣਦਾ ਸੀ ਢੰਗ ਤੀਰ ਚਲਾਉਣ ਦਾ ਵਿਦਵਾਨ ਵੀ ਸੀ ਸਤਸੰਗ ਜੀ ਵਿਦਿਆ ਚ ਨਿਪੁੰਨ ਸੀ
जिस वे तीर चलाउन लगा हथ हिल गया सर तो लगो नच बीच का पाल महाराज दे मथे च तीर नहीं लग्या खालसा जी ओए कान साध पुने अगर चाल लेकिन कन दे कोले छू के सतसंग जी लंघ गया कोल दी शिकाटा पाउंदा एक गुरु कहत कहे निकट पीख सीख कलगी तर पातशाह कहंदे ओ पेंडे खां तीरे कोलो सिखी सी तनख विद्या तां बड़ तीर मदाज न अपर दीख बड़ा बड़ा तू तीर अंदाज है तेरे वर्गा होर कोई देखिया नहीं हुण थाई असी चुक गयो रहै पछताव भूर तू हुण उक गया है तेरा तीर खाली चलया गया पछतावेगा सब गयो निफल जेत गरूर तेरा जेड़ा अहंकार सी सारा धड़ा पै गया अब फेर बार दूसर करे हो जा तू यो कर दूजा बार होर कर ला होर थली कर ला आप दी न रहै माखता ले हो। देख ला तेरे अंदर जेड़ा क्रोध धार के आया तू गुरु घर देते चढ़ के किते रह ना जावे बिचे तेरे हां शिक्षा दूजा बार होर कर लै कै पठान होए लाज लीन उस वेले सुन के महाराज बचन के इना खुला दिल महाराज जी दा दूजी वेर फेर कह रहे ने साडे ते कर ला बार लज्जिया दे सहत सत्संगी नीवी पा गया पठान कहत बात मुख मौन कीन मुथों बोलिया नहीं पेंडे खान चुप धार लई और मैं बसूर कर कह बिचार हिरदे च झूर दा बिचार करके मैं मोहेगा निफल वार मन में पछताउन लग गया मैं की उत्तर देवा महाराज कहते होर तीर चला ला तेरी कर ला तसली भाई मेरा बार किवें निष्फल चलिया गया जाना नहीं सी चाहिदा निष्फल है कह तो भाई गुरु पाक फेर सतगुरु जी ने सत संग जी घोड़ा नठा करके फेर कहा इस नार खान पुन दुतस वेर दुती वेर फेर कहने मारा ने घोड़ा घुमा के सत संग जी दे नेड़े करया कहंदे ओ पठान पेंडे खां तेनु फेर कहने या दूजा बार फेर कर ला साडे ते बार बार ते को सुनाई बार बार सतगुरु जी सुना रहे ने के तू दोबारा क्यों नहीं तीर मारदा साडे मन रखो नाही कर लेहो दाए मन विच ना तेरे मरन लगे इच्छा रह जे वासना जेड़ी हुंदी है नरका नु लै जांदी है जे पुठी वासना रह जे तेनु असी भिष्ट तोरना है तेरे मन विच होका ना रह जे के मैं जे पहला मार लेंदा तीर शायद दूजे नाल ही मारा इन मार दिंदा पढ़ो पंक्ति यही नाहे कर ले हो दाए मन रखो नाहे कर ले हो दाए मन विच हौस इच्छा ना रख पूरी कर ला दाल आला होर पेंड खान चप कहत बैना बैन चिड़ गया पेंडे खान सत संगी पठान चिड़के लगा कहन सनमुख ना हो तो मोहे लाज नैन कहदा की करा जी मैं थोड़े सामने आउन जोगा नहीं मेनू शर्म आउंदी है मेरे अखां विच मैं झाक नहीं सकदा मेरा बार जेड़ा सी निष्फल चलिया गया मैं निकट हो एम बान त्याग मेरे हथों तीर निकले बैरी सामने खड़ा होवे नेड़े ही फेर ना मेरा बैरी मरे ता मेनू बड़ा अफसोस है तुम जेत देखो ना कि तो हो लाग थोड़े किते तीर नहीं लग्या तुसी ज्योंदे मेनू दिस रहे हो बहु करा अभ्यास तिस क्रोध कार बहु करा अभ्यास करा अभ्यास तिस क्रोध कार कोधकार कोतकार कोतकार मैनू कहदा मेरी तनख विद्या नू मैं अपने आप नू तनकार दिना मैं ता बड़ा अभ्यास कीता सी तनख विद्या दा मैनू मान सी के मैं एक तीर छड़ दिया बैरी ज्योंदा नहीं रह सकदा पर तुसी किवें जिउंदे हो मेरे सामने इस भगत चुक्यो दोए दल मजार दो दल खड़े देखदे ने अपने जम जंग नू मैं उक गया हां ए वीर बहादुर एक बार कहन लगा ए धर्म दा जंग है पेंडे खां कहंदा वीर बहादुर ओही हुंदा एक बार करया करदा घड़ी घड़ी नहीं करदा फेर दूजे नू कहंदा जिहदे ते कीता होवे हुण तू कर मेरे ते हुण मैं वीर बहादुरी नू किवें कलंक ला लवां ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਦੁਬਾਰਾ ਵਾਰ ਕਰ ਸਾਡੇ ਤੇ ਹੱਕ ਮੇਰਾ ਹੈ ਨੀ ਕਰਨ ਦਾ ਹੱਕ ਥੋੜਾ ਬਣਦਾ ਹੁਣ ਪਰ ਕਹਿਤੇ ਅਬੈ ਤੁਮ ਬਾਰ ਬਾਰ ਨਾਲ ਹੀ ਫਿਰ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਬਾਰ ਬਾਰ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਦੁਬਾਰਾ ਕਰਨ ਦਾ ਤੀਰ ਚਲਾ ਲੈ ਤੁਮਰੇ ਬਚਨ ਕੋ ਵਾਰ ਦੂਜ ਇਹ ਦੂਜੀ ਵਾਰ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਮਾਰਾ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਤੀਰ ਚਲਾ ਮੈਂ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਬਚਨ ਨੂੰ ਮੰਨ ਕੇ ਚਲਾਵਾਂਗਾ ਕਰਬੋ ਬਨਿਓ ਹੋ ਦੀ ਪੂਜ ਤੁਸੀਂ ਮਹਾਰਾਜ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਹੁਣ ਦੂਜੀ ਵਾਰ ਤੀਰ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਚਲਾਉਣਾ ਪਵੇਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ਹੀਦ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਪੂਜਨੀਕ ਹੋ
सारी जितनी सिखी है गुरु नानक देव जी थोड़े हुक्म मन दी सत करके अज ती मेन तीर चलाउन नू कहने दोबारा मैं महाराज थोड़ा हुक्म मनदा हां करो ना लखो आए जान लो महाराज मैं ना नहीं करदा हक मेरा है नी थोड़े बार बार कहन ते दोबारा चुनाउंदा हां सावधान आप हजूर बनाए चंगा हुण सावधान हो जो मेरा तीर आ रहा है तह कर दो कंड दो तह कह कर कुदंड लीनस कठोर फिर दोबारा ने तनख कैड़ा अपने हाथ च लिया बंगार के महाराज नो पाथा मजार साड़कार कूर पत्थे दे बिचों तीर तक तिखा कढ़िया बागिरद साए बिच पंच भाग किले दे बिच जिथे टकाउण वाली जगह हुंदी आ बागड़ तीर दी उथे टकाया कर शिष्ट ऐंच कर श्रून लाग दसवें पातशाह दे उसे तरह सतसंग जी मथे दे शिष्ट लैण लगा ते निशान लिया वक्त शरीर आशाद फेर देखदा के सारा शरीर दसवें पातशाह दा संजो ना ढकया होया नहीं नगन अंग जित तना है फेर दोबारा मैं तीर जिथे लावा कोई जगह नंगी नहीं दी दी दसवें पातशाह दे शरीर दी बहरो बसाल सुभाल जान उसे तरह फेर इन्हें सोचा मत्था ही नंगा है तके महान बल जुत पठान बल दे सहत हुण मथ के मारन लगा तीर के ऐत की नहीं ज्यौदे छड़ांगा दसवें पातशाह नूं बल दे सहत तीर चलाउण लगा सम सर्प शोर तीखन खतंग सप दे समान उड़ने दे सतसंगी तिखा तीर लग्या छड़न जिस बेग बहुत तीखन सुटंग बड़े तिखे तिखा है तीर आसान दे उत्ते चढ़ के बड़ा जड़ी तेजी बहुत है जी देराज खरसान लाग तिखी सान दे उत्ते सतसंगी तिखा कीता होया बड़ा जीदा फल मूर बुक वर्गा चौड़ा है सुजात जब खान त्याग जो पहले खान तनक चो छड़िया छुकाटे पौंदा तीर जांदा दसवें पातशाह वल नूं लटपटी शाल गुर सिर लपेट इन्नी देर में सतसंगी जद नूं उहदे चलाउण दे देर दे छेती देने महाराज कोले दुशाला सी छेती देने आपने सतसंग जी लड़ छड मां सीस दे उत्ते लपेट लिया फट देने कलगी दे उत्तों दी जितनी पहला दसारा आप जी दा दमाला सज रहा सी भारा दमाला बन गया जिवें सतसंग जी आपां मड़ेस जिहा मार लैंदे आ इस तरह सतगुरु जी ने लड़ छड मां दसाला सी मोटा शीस दे उत्ते लपेट लिया किशोर साध कर तीर भेट जदों तीर आया सतसंग जी उह दशाले दे बराबर लड़ च उलझ गया लग्या उपर उठाएगा अगर दूर ओ लड़ नू पार के उत्ते नू उठा दिता तीर लंघ गया बिच कोल दी इसमाए रहे दल दोहन सूर दोनों दलां दे सूर में उधर सिंह भी उधर पहाड़िए ते सतसंगी मुसलमान भी हैरान हो रहे ने उब्यो बठान बहुला जमाही जद फेल हो गया दूजे बार बिच भी सतसंग जी ये ना ला सकिया निशाना दसवें पातशाह दे उत्ते ए लाज अणख च मारी गई डुब गया शर्म च कान बिखै बडनाम जाहे जिहदा बड़ा भारी उगा नाम सी के मेरे वर्गा तनख धारी कोई नहीं अगर लश बन शत्रु वीर कहन लगा सामने बैरी निशाना बनिया खड़ा होवे मुझको प्रचार फिर तास धीर मैनू बंगार के सहत धीरज दे दुश्मन खड़ा होवे सदहैव करण विद्या बसाल कहिंदा अज मेरी विद्या नू तरकार है कहिंदा मैं इन्नी अभ्यास कीता कमाई कीती है मेरा सफल नहीं होया मैं सर्योकार जब जंग काल अज जंग दा समा आया तो मेरा कम नहीं सफल होया अब बार दिन हो कहो बनह दिन हुण कहिंदा दो बार कर चुके हक मेरा एक दा ही सीगा हुण गुरु साहब नू मैनू बार देना बनदा है जिमके जंग मैं देन लेन ए जो निजम ने जंग दे विच पहला एक जना बार करे फिर दूजे दी बारी हुंदी आ ओ करे इस बिदहत खान सर यो दो तीर मार के पेंदे खान रहो हृदय पछताए हृदय च पछता रहा है अदक दीना बेगते दीना बेगे दा साथी आ 5000 फौज दा मालिक जरनैल देखत रण विस्माए सारे तुरक देख के हैरान हो रहे ने जंग में हयो खान ठाडो बड़ी लाज पाए शर्मिंदगी दे सहत जंग भूमका च खड़ा नठे किवें कैर बनदा है नरकां दोजक नू जावेगा सूरमा नठदा नहीं हुंदा जंग चो शर्मिंदगी दे सहत खड़ा पेंदे खान देखें वीर सारे जथा जंग दाए सारे सूरमे सतसंग जी
खड़े देखते ने जंग दे दा हुंदे ने जो दो बेर बंके अरिले बसाले दोनों बड़े सुंदर सूरमे ने पेंडे खाते दसवें पातशाह अड़न वाले हन दो सैन सुबामी दो कुदंडंग संभाले दोनों दे तनख संभाले होए हन दोनों फौजा दे मालक ने ते दसवें पातशाह खालसे दी फौज दे मालक ने तुरकां दी फौज दा मालक पेंडे खां है ओ तेज गोरे करे उजबारे बड़े बल वाले दोनों ने घोड़े आपस जी तेज कर लए ओ तीर विद्या गरूरी करारे जिन्हां दे दोनों च मन बड़ी भारी अणख है कि तनख धारी हां सी मान है आपो आप नू विद्या ते ओ जंग जेरा करे जीत आसा जीता करे जीत आसा दोनों सत्संग जी जित दी आस रखदे ने दसवें पातशाह भी ओदे पेंडे खां भी दो जंग को पुंज देखे तमाशा उधर दोनों परे बन्नी सारी फौज दोनों धिरां दी तमाशा देख रही है गुरु जी तवै फिर नीला तो फदायो हुण गुरु साहिब दा हक बनदा सी ना तीर चलाउण दा महाराज ने नीले घोड़े नू तेज कीता टपाया रोखान के साथ उच्चे अलायो नाले बुंदारिया पेंडे खानू भी तकड़ा हो हुण अतै तीर तो ही दिजै बार मेरा हुण साडा बार दे दे तेनू असि तीर मारांगे रोज जे तो बिख्यो सरब ते ता तेरा जिन्ना तू बल लाउणा सी ला लिया सी देख लिया रोखान बोलियो लिजै बार दोई पठान कहंदा मैं मुकरदा नहीं दो बार तुसी कर लो जिता मैं करे आप के साथ सोई जिमे मैं थोड़े ते बार दो कीते ने गुरु फेर बोले नहीं दोई लह मारे कदे पेंडे खां असी दो नहीं बार करने इको ही करांगे है एक नी को कह वीर जे है जेड़े सूरमे दे ओ कहंदे ने भी इको ही बार करना चाहिए फिर कतवार सो मुराद में है मुर्द में है जेड़ा मर्द हो करके दोबारा छड़ दे नाल डबल बार करता है वो हराम खोर है गुरु गोबिंद सिंह साहिब कहिंदे बेईमान है बैरी दे उत्ते एक बार करो एक बार करके ओनू कहो लै भाई हुण मेरा हक नहीं है हुण तू कर लै फिर मेरी बारी आऊगी ए नहीं भाई एक कर कीता निष्फल चलेगा दूजा फिर करो ओ हक नहीं ओ मर्द नहीं खबा सकदा जानते पलटा हम करें इस करके असी बदला लवांगे एक तीर नाल ही एक खतंग कह शोर एक तीर ही मारांगे पेंडे खां तू साहब धन हो के राम इम कहे फिर फिरे फिरे फिरिए इम कहे फिरिए गुरह प्रिये इम कह फिरे क्यों कह के सत्संग घोड़ा फेरना कीता गुरह प्रे गुरु साहब ने प्रेरिया अपना घोड़ा मन सावधान इधर सावधान होके एक तीर सिन्या खाना दोनों पासे उधर खान है फेर फेर के कान है ओदे घोड़े वाल तकिया महाराज जी ने बंदर बंदे की देखते ने सत्संग जी ओदे भी संजो पहनी हुई है पेंदे खांदे गुरसर संधे गुरु साहब ने तीर सिन्ने सबदन शाद है सारा शरीर जो देखा ढकिया होया संजो नाल इतना दिखा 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 दे दसवें पातशाह नू कोई जगह दिसदी नहीं भी मारिये तीर पठान दे किथे जित सर मार है किथे मारिये तीर तन ना निहार है जगह नहीं कोई पठान दी नंगी देख दे अक्तर संग है सारी संजो दे नाल लिपट है अंग है सारे अंग लपेटे हुए ने महद पठान है उस वेले बड़ा भारी पठान कितहन बन है किथे मारिये इस पठान दे तीर फिर फर हीरत मुड़ मुड़ के घोड़े नू मारा दे चार चपेरे घुमा के ना वो भी घोड़े ते सवार है पेंदे खां देख रहे ने इको ही तीर छड़ना सी साडा धर्म है भाई इक्के तीर नाल उदना इस नू है बार प्रेरित घोड़े नू प्रेर रहे ने तन तन सर जोरे तनख च श्री तीर सन के कर जो रहे हथ दे ना जोर नाल लश नहि टो रहे लभदा नहीं कोई निशाना है शोरे इस करके छेती छड़ दे नहीं महाराज तीर जिन्ना चिर निशाना नहीं दिसदा फिर बहुत देखत घूम घूम के देखते ने पठान दे शरीर नो नगर परे खत
नगर परेखत परेखत नग्न परेखत नंगी जगह देखते ने भी केड़ी कोई शरीर दे विच कोई हिस्सा नंगा है देख जा बनीका है देख रहा दसवें पातशाह ने चंगी तरह श्रोण नजीका है कन्न दे कोले पुड़पुड़ी कोले नंगा सी संजो थले थले रह जांदी सी नगन सो थोरे थोड़ा जा नंगा सी उत्थों उत्ते टोप सी सिर दे गुर जब टोरे जदों टोल लिया थां तह तक वन है इहदे सतनी पुड़पुड़ी नूं तक के गुरु गोबिंद सिंह साहिब जी ने शिष्ट निशाना है शिष्ट बन ली निशान देख के हर खपरा तहर तिखा तीर धनक च ला के तन गुण मैं भर भर के सत जी जोर ना चिल्ले च परखत आशे परख रहे ने चंगी तरह शोर नवार बाछे छड़ना चाहुंदे ने तीर नु सर्वस मन है जिवें उड़ना सप हुंदा इह जिहा तीर चुपट पयान है गया जदों इहदे पठान वल दिख थल कन है जिथे सत जी कन पुड़पुड़ी कोले लगद सोबन तीर जा लग्या खालसा जी लग्यो बान कानन नजीक बिसाला जदों चंगी तरह कन दे कोले कन नूं पाड़ के नंग गया तीर मैं कान कीने उताला घोड़े तो उल्ट के छेती देने पठान पेंडे खा धरती ते डिग पिया बाज गोरा जब शूश होबा खाली हो गया घोड़ा सत संगी काठी कली रह गई नठ गया घोड़ा पेंडे खांदा यो वीर बारो चमू दोन जोबा बड़ा भारी सत संगी दोना फौजा ने देख लिया एहा जा सूरमा पेंडे खां जरनैल अज धरती ते पिया है तड़फदा गुरु साहब कैंची बड़ी तात काला सच्चे पातशाह ने तनक मोढे ते रख लिया छेती दे उन्हें अपनी लम्मी तलवार खिंच ली शीस उपहे खरे कै उताला जिथे सत संग जी तड़फ रहा सी इहदे कोले हले मरिया नहीं सी उत्ते खड़ गए दे जाके महाराज के भीम रूप भयो खान भीरा जदों भयानक रूप गुरु गोबिंद सिंह साहिब जी दा महाकाल रूप देखिया इसने वीर दसी महाराज रूप विच धाव खड़े हन ये डर गया एकदम पेंडे खां जख्मी त्रास मान्यो मृत्यु ते अधीरा मौत तो कौन नहीं डरदा खालसा जी उस वेले भय आया इस नु एकदम डरिया मौत तो पेंडे खां बने दीन बैन गुरु जी रखी जा बड़ी सतसंग जी दुखी आवाज दे नाल कहंदा गुरु जी रख लो मैनू महा तेग तीखी नगरी बा कटी जा थोड़ी तिखी तलवार चमक रही है मेरे सिर दे ते खड़े हो मेरी गर्दन ना कटियो प्रभु फेर बोले पठाना संभालो मारे कहंदे ओ पठान खब्बी खां पैंदे खां ए सूरमियां दा धर्म नहीं आज दे तू अखर कहना मुहों संभाल अपने आप नू पठान पुणा अणख नू संभाल अपने नू अवै राख वे को लख्यो कौन कालो केड़ा समा हुण तू शरीर नू रखण दा जाणे आ वी मैं जिंदगी मेरी रह जे करो याद कलमा लखो प्राण अंता करो याद कलमा लखो प्राण अंता हुण अपने प्राणा दा अंत समझना अपना धर्म दा जेड़ा दीन दा थोड़ा कलमा ना ओ पढ़ तू हुण मान काबं बचै नाक तंता हुण नी तू बचेगा तेरे जख्म असी बहुत डूंगा पा चुके हैं पुड़पुड़ी ते बच नहीं सकदा तू इमंग बोल ते साहिब साफ चलाई क्यों कह के सच्चे पातशाह ने सत संगी दी गर्दन ते तलवार बा दित्ती के तड़फे ना छेती छेती समाप्त हो जावे दुखी ना होवे जदो रुंड दे मुंड कीनो तदाई छेती देने दे धड़ नालो शरीर सिर बखरा कर दिता कलगी तर पातशाह ने वह मार लीनो पे शत्रु दीन जदों सत संग जी मार लिया सारे दुश्मन बड़े दुखी होए फतेह खालसे देख आनंद कीन खालसे ने फतेह देख के बड़ा आनंद माणिया खालसा जी समा उत्ते जा रहे इत्थे विश्राम देईए जिवें भयानक होर जंग खालसे दा आपस विच ही होना इन्हां नूं दबल देना खिजाबाद तक सत संग जी दबल दे जाना इन्हां नूं ऐसी मारे सच्चे पातशाह सत संग जी लड़ाई धर्म दे सहत कर रहे ने धन गुरु गोबिंद सिंह साहिब जी हन ऐसे पंथ खालसे नूं सच्चे पातशाह ने धर्म दे युद्ध सिखाए ने उदा चुका माफ करनिया खालसा जी सतगुरु जी कृपा करन अपनिया घड़ियां लेखे लाउण ऐसे सतगुरां दा ध्यान घतारिया सत संगत जी लोक परलोक जीवन सफला हो जाता है।